सर्दी शुरू होने से गले की बीमारी का होना अब आम हो चुका है। अचानक तेजी से मौसम परिवर्तन के साथ ही इस समस्या से उत्तरी भारत के करीब करीब हर घर में कोई ना कोई पीड़ित है। तो चलिए जाने इस समस्या का घर पर ही कैसे उपचार किया जा सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं श्वेताब शुक्ला आपका खबरिया नजर चैनल पर स्वागत करता हूँ। ठंड के मौसम में गले में इन्फेक्शन, खराश, निगलने में दिक्कत, कफ की समस्या और खांसी का प्रकोप होना सामान्य है। इसे दूर करने के लिए घरेलू उपचार बड़े ही लाभदायक होते हैं। बिना वजह छोटी छोटी बातों पर एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन नुकसानदायक हो सकता है। गले की खराश में लहसुन बेहद फायदेमंद है। लहसुन इन्फेक्शन पैदा करने वाले जीवाणुओं को मारने की क्षमता रखता है। लहसुन में मौजूद एलिसिन नामक तत्व जीवाणुओं को मारने के साथ ही गले की सूजन और दर्द को भी कम करता है। उपचार के लिए गालों के दोनों तरफ लहसुन की एक एक कली रखकर धीरे धीरे चूसते रहें। जैसे जैसे लहसुन का रस गले में जाएगा वैसे वैसे आराम मिलता रहेगा। लहसुन का रस निकालने के लिए बीच बीच में दांतों से चबाएं भी। भाप लेना, कई बार गले के सूखने के कारण भी गले में इन्फेक्शन की शिकायत होती है। ऐसे में किसी बड़े बर्तन में गर्म पानी करके तौलिया से मुंह ढककर भाप लें। ऐसा करने से भी गले की सिकाई होगी और गले का इन्फेक्शन भी खत्म होगा। इस क्रिया को दिन में 2 बार किया जा सकता है। अदरक, अदरक की खासियत यह है कि ये गले की खराश के लिए बेहद ही अच्छा है। अदरक में मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण गले के इन्फेक्शन और दर्द से राहत देते हैं। गले की खराश के उपचार के लिए 1 कप पानी में अदरक डालकर उबालें। इसके बाद इसे हल्का गुनगुना करने के बाद इसमें शहद मिलाएं। इस पेय को दिन में 2 से 3 बार पिएं। गले की खराश में आराम मिलेगा। आयुर्वेदिक काढ़ा, लौंग, तुलसी, अदरक, दालचीनी, चुटकी भर हल्दी और काली मिर्च का पानी मिलाकर उबाल लें। अब जब ये आधा रह जाए तो उसे छान लें और शहद मिलाकर गर्म ही पिएं। यह भी गले के लिए बेहद लाभदायक उपाय है, जिससे गले में तुरंत आराम मिलता है और साथ ही इम्यूनिटी को मजबूत करने के लिए ये असरदार एवं कारगर उपाय है। मुलहट्टी को मुंह में रख लें और धीरे धीरे चूसते रहें। गले के लिए बहुत ही लाभदायक है। रात को सोने से पहले अवश्य करें। रात को सोने से पहले दूध को हल्दी और अदरक के साथ मिलाकर उबालें और पिएं। ठंडे खाद्य पदार्थों के सेवन से बचें, जैसे कि अचार, ठंडा पानी, आइसक्रीम, मिठाइयाँ, कोल्ड ड्रिंक, डब्बा बंद बाजारू पेय पदार्थ और तेज मसालों और गरिष्ठ भोजन से परहेज करें। इसी तरीके की और भी जानकारियों को पाने के लिए आप खबरिया नजर चैनल से जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें।